तो 25,000 किलोमीटर चलाने के बाद से टायर कुछ इस तरीके से दिखने लगा। तो मैं आया एमआरएफ के स्टोर पे, जहाँ पे इनका टायर का सर्विस वाला सेंटर है, और यहाँ पे मैं चेंज करवा रहा हूँ अपना टायर। अभी टायर का कंडीशन देखिए भाई, ये 25,000 किलोमीटर चलने के बाद का ये दशा है। अब इस पे चला नहीं जा रहा था, एकदम मतलब स्किड कर जा रही थी बाइक जब भी चला रहा था। तो इसको चेंज कर रहा हूँ मैं। अभी मोक ग्रिप लगवा रहा हूँ एमआरएफ का। काफ़ी अच्छा है, क्योंकि अभी मुझे लेह और स्पीति के लिए निकलना है, तो इसके वास्ते इसको वो कर रहा हूँ। नेक्स्ट मंथ में मई में जा रहा हूँ लेह और स्पीति करने, तो इसके वास्ते ये वाला टायर चाहिए था।